अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब, मेरी प्यारी प्यारी यूट्यूब की फैमिली। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी बहुत खैरियत, हम सब भी खैरियत से हैं। और आप लोग जब जहाँ भी रहें हंसते मुस्कुराते रहें, खुश रहें, आबाद रहें, इन्हीं नेक दुआओं के साथ में हम आज का अपना ब्लॉग शुरू करते हैं। और हम इसमें आज आपके साथ शेयर करेंगे एक बहुत ही बेहतरीन स्पाइसी चिकन रोस्टेड की रेसिपी, जो आप बनाएंगे तो आपको वाकई बहुत अच्छी लगेगी। आप इसको ट्राई कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा हमें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमने 1 किलो चिकन लिया है, इसको हमने धो के साफ़ करके रख लिया है। अब इसके अंदर हम मिलाएंगे दही। दही जो है बिना पानी का एकदम थिक होना चाहिए, जिससे कि वो मसालों को अच्छे से ऑब्ज़र्व कर सके। और इसके अंदर हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे 2 चम्मच। 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के इसके अंदर हम मिलाएंगे नमक टेस्ट के हिसाब से और उसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए डालेंगे। ये जो है स्पाइसी नहीं होती है, इसमें सिर्फ कलर रेड आता है। इसको हम 1 चम्मच जो है कलर के लिए डालेंगे। ये देखिए कश्मीरी लाल मिर्च है, इसमें जो है तीखापन नहीं होता है, खाली कलर होता है इसमें। अगर हमें कलर थोड़ा सा कम लगेगा तो हम इसमें थोड़ा सा और डालेंगे, लेकिन हमें लग रहा है कलर एकदम सही है, परफेक्ट है। और इसमें हम 1 नींबू निचोड़ेंगे, जिससे कि अच्छे से मैरिनेट हो जाए। और इसको जो है सारे मसाले लगा करके हम जो है फ्रीज़ में जो है रख देंगे इसको 1 से 1.5 घंटे 2 घंटे के लिए। चाहे तो आप इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं। और हमने इसको 2 से 4 घंटे के लिए ही फ्रीज़ में रखा था मैरिनेट करने के लिए। इसको अच्छे से हाथ से मसाला मिक्स कर देंगे, क्योंकि हाथ से अगर हम मसाले मिलाते हैं तो अच्छे से मिक्स हो जाते हैं। और इसको हमने चिकन को पहले से ही इसमें कट लगा के रखा हुआ था। कट लगाने से मसाले अंदर तक अच्छे से चले जाते हैं। ये देखिए। और उसके बाद हम जो इसको हमने फ्रीज़ कर दिया। अब हम इसमें 2 चम्मच सूखा धनिया लेंगे, एक और बड़ी इलायची, हमने 1 बड़ी इलायची ली। लौंग लेंगे, काली मिर्च, हरी इलायची और बड़ी इलायची लेंगे। निकाल के दिखा देते, वही डाल देते और इसमें हम 1 चम्मच जो है साबुत ज़ीरा डाल के इसको अच्छे से भूनेंगे। डालो, हो गया। देखिए जो मसाले हम दिखा रहे हैं ये मसाले इसके अंदर जाएंगे। और इसके अंदर हम 12 से 15 लहसुन की कलियाँ और 2 चम्मच जो है प्याज, 2 मीडियम प्याज हमने सुरख करके उसका बरिस्ता बना लिया था, और उसको भी साथ में हम पीस लेंगे। 2 दालचीनी के टुकड़े, 1 बड़ी इलायची, 2 हरी इलायची और थोड़ी सी काली मिर्च और 2-4 लौंग और 2 मीडियम साइज़ की प्याज हमने जो है सुरख करी थी, उसका बरिस्ता बनाया। और हमने 10 से 15 लहसुन जो है की कलियाँ भी साथ में इसका जो है मसाला बना दिया था ग्राइंडर में। अब हम इसमें 2 चम्मच देसी घी डाल के कढ़ाई में हम 4-5 घंटे से हमारा जो है चिकन जो है मैरिनेट हो गया अच्छे से। तुम्हें भी शूट कर लेंगे वहाँ। ये देखिए हमारे पैन जो है चिकन की खुशबू सूंघ करके किचन में आ गए हैं और इंतज़ार कर रहे हैं चिकन का। अब हम इसमें जो है तेल गर्म हो गया है और हम इसको जो है ये सारा चिकन इसमें डाल देंगे। और इसको जब तक कि हम इसको भूनेंगे जब तक कि ये अपना सारा पानी इसका खुश्क ना हो जाए। इसका पानी खुश्क होने तक कि हम इसको फुल फ्लेम पर ही इसको बनाएंगे, इसका जिससे सारा पानी खुश्क हो जाए। मसाला कब डालोगे? इसमें आधा कप पानी डाल के हम इसको ढक के रखेंगे कि इसी पानी में जो है वो चिकन जो है अच्छे से गल भी जाएगा और पानी इसका जो है खुश्क हो जाएगा और सारा जो टेस्ट है मसालों का वो भी गोश्त के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। ठीक है, पापा से करवाना ना कर दो, उनको हमें देने नहीं है पैसे। यहाँ से स्टॉप करें, यहाँ से स्टॉप करें। यहाँ से स्टॉप करो। अगर स्टॉप करें ये देखिए सारा पानी खुश्क हो चुका है और इसमें देखिए ऑयल सरफेस पे आ गया है। अब इस टाइम पे हम इसके अंदर जो हमने मसाला बना के रखा हुआ था इसका, वो मसाला हम इसके अंदर डाल के और इसको दोबारा से अच्छे से भूनेंगे।
मसाला डालने वाला जो है हमारी रिकॉर्डिंग है सब स्किप हो गई है। और अब हम इसके ऊपर हरा पुदीना और हरा धनिया काट के डालेंगे। तो हमारा ये चिकन जो है रोस्टेड चिकन तैयार है। इस चिकन को आप चाहे तो स्टार्टर के तौर पे यूज़ कर सकती हैं, इसमें सिर्फ प्याज और नींबू डाल करके। इसके साथ किसी की सॉस या चटनी की ज़रूरत नहीं है। और चाहे तो आप इसको शिरमाल पराठा या नान के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसमें फुल फ्लेवर है, स्पाइसी है, ये बच्चों और बड़ों दोनों को ही पसंद हो आएगा। आप इसको एक बार ट्राई करके देखिए इंशाल्लाह। बस आपने आज की रेसिपी देखी, आप इसको अपने घर पे ट्राई कीजिएगा। और ये जो हमने रेसिपी बनाई थी स्पाइसी चिकन रोस्टेड की, इसको आप स्टार्टर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं और इसको मेन कोर्स में भी यूज़ कर सकते हैं। इसको आप पराठा, नान या शीरमाल के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। इसको हमने जो है शीरमाल के साथ में सर्व किया था। हमारे यहाँ सबको इसको ऐसे ही पसंद है और मेरे बेटे को इसको नींबू के साथ में ऐसे ही स्टार्टर की तरह से पसंद है। आप जैसे चाहें उसको वैसे करें और हमें कमेंट में बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। अल्लाह हाफिज़।